आखिर क्या है कांगो जंगल में जहां लोग दिन में ही जाने से डरते हैं? कांगो जंगल दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा जंगल है, जिसमें यूनाइटेड किंगडम जैसे 20 देश समा सकते हैं। यह जंगल काफी रहस्यमयी है, जो 500 एकड़ के एरिया में फैला हुआ है। कांगो जंगल में 600 से अधिक पेड़ों की प्रजातियां व 10,000 से ज्यादा अजीबो गरीब दिखाई देने वाले विचित्र प्राणियां पाए जाते हैं। ये जंगल अमेज़न रेन फॉरेस्ट के बाद दुनिया के दूसरे सबसे बड़े जंगलों के लिस्ट में गिना जाता है। ये जंगल इतना घना है कि यहाँ दिन में जाने पर रात के जैसा प्रतीत होता है, और ये जंगल दिन में जितना खतरनाक दिखाई देता है, उसके मुकाबले रात में यह और भी डरावना हो जाता है। कांगो जंगल अपने आप में न जाने क्या क्या रहस्य छिपाए हुए हैं, कोई नहीं जानता। अगर आपको ऐसे ही रहस्यमयी जगहों को जानने में दिलचस्पी है तो हमें फॉलो करें।